ਵੀ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਦੋ ਜਥੇ ਭੇਜਣਗੇ। ਮੈਂ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਪਿੰਡ ਕਿੰਨੇ ਅਜੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਆਣਾ ਵੀ ਨਾਲ ਰਲਾਇਆ ਏ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਪਿੰਡ ਕਿੰਨੇ? ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਦੱਸਣਗੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਪਿੰਡ ਕਿੰਨੇ ਆ। 12,448 ਪਿੰਡ ਹੈ, ਦੋ ਜਥੇ ਜਾਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ। ਕੀ ਗੱਲ ਏ, ਉੱਡਣੇ ਜਥੇ ਨੇ ਵੀ ਉੱਡਦੇ ਤੁਰੇ ਜਾਣਗੇ, ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਲੰਘਦੇ ਜਾਣਗੇ। ਬਸ ਇਹ ਹੋਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਹੋਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੋ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਸ਼ਨ ਧੁੰਦਲਾਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਅਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਰੂਪ ਚੁੱਕਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕ੍ਰਿਸਚੈਨਿਟੀ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ RSS ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਹ ਖੋਲ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹ ਰਾਹ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਏ ਅਤੇ ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੜ ਜਾਣ, ਭਾਵੇਂ ਆ ਭੋਲੇ ਪੰਚ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਆਨ ਨੇ, ਪਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਚਰਚਾਂ 'ਤੇ ਚਰਚਾਂ ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਰੂਪ ਖੋਲ ਚੁੱਕ ਲਿਓ, ਇਹ ਕੋੜਿਆਂ ਵਾਲੀ ਮਰਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਮਰਿਆਦਾ ਕੋਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਤਨਖਾਹ ਦੀ ਹੈ। ਤਨਖਾਹ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਵੀ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਗਲਤੀ ਦਾ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ ਵੀ ਕਰਾਉਣਾ, ਗਲਤੀ ਦਾ ਰੀਅਲਾਈਜ਼ ਵੀ ਕਰਵਾ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜਾ ਸੋਸ਼ਲ ਸਟੇਟਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵੀ ਝੋਟਣਾ ਮਾਰਨੀ ਵੀ ਬੰਦਾ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਏ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮਨਜੂਰ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਗਏ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ ਮਨਜੂਰ ਵਾਲੇ ਅਗਾੜੀ ਆ ਜਾਣੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਇਹ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਿਓ। ਹੈ ਹੋਈ ਆਵਾਮ ਕਲਾ ਨਾਮ, ਅਰਬੀ ਦੀ ਕਹਾਵਤ ਹੈ, ਆਵਾਮ ਕਲਾ ਨਾਮ, ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਦਾ ਰੂਪ ਨਹੀਂ ਬਣੇ। ਮਨਜੂਰ ਕਿਵੇਂ ਐਵੇਂ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਮਨਜੂਰ ਬਾਦਲ ਕਰਵਾ ਲੈਂਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿੰਘਨਾਥ TV, ਸਿੰਘਨਾਥ TV ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼, ਕੌਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼। ਮਿਸ਼ਨ ਸਟੇਟਮੈਂਟ, ਪੈ ਕਾਹੂ ਕੋ ਦੇਤਨੇ ਨੇ ਪੈਮਾਨ ਤਾਨ। ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਨਿਹੰਗਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੱਲ੍ਹ ਕੁਝ ਫੈਸਲੇ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਫੈਸਲਿਆਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਵੀ ਜੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਚੰਗਾ ਕਰੇਗਾ ਉਹਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕੌਮੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੌਮੀ ਸੰਕਲਪ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ। ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੋ ਸਰਕਾਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਤੰਤਰ ਰਾਹੀਂ ਬੇਅਦਬੀਆਂ ਦਾ ਜੋ ਮਸਲਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਏਜੰਸੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਧੱਕਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਇੱਕ ਉਦੋਂ ਸਿੰਘਨਾਥ ਨੇ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੀਤੀ, ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਮਾਇੰਡ 'ਚੋਂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ ਵਿਸਰ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਉਹਦੀ ਚੰਗੀ ਪਰੇਡ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਿੰਘ ਬਾਰਡਰ ਦਾ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੱਛੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸਾਜਿਸ਼ ਹੈ, ਉਹ ਉਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨ ਉਦੋਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ। ਗੱਲ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡਿਸੀਜਨ, ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਫੈਸਲੇ ਨਿਹੰਗਾਂ ਨੇ ਲਾਗੂ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਵੀ ਨੇ। ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਿੰਘਨਾਥ ਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਾਰਸ਼ਲਿਟੀ ਰਹਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਪੱਖਪਾਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੌਕੇ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਵਾਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਸਵਾਲ ਵੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸਵਾਲ ਨੇ, ਜੋ ਕੱਲ੍ਹ ਨਿਹੰਗਾਂ ਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਫੈਸਲੇ ਲਏ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਸਵਾਲ ਉੱਠਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਕੰਸਰਨ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਫੈਸਲੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕਦਮ ਇੱਕਦਮ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਸਿਰੇ ਚੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀ ਹੈ? ਦੀਵਾਲੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਫੌਜਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦੋ ਜਥੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਰਵਾਨਾ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਉਹ ਜਥਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹਰੇਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਊਗਾ, ਉਹ ਜਥਾ
जिथे धन गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी का प्रकाश है, चाहे छोटा गुरद्वारा साहब है चाहे बड़ा गुरद्वारा साहब है। सब तो पहला बड़ा सवाल तो यह उठता है, वेखो मंशा ठीक हो सकती है, इंटेंशन पिछे ठीक हो सकती भी असी गुरु ग्रंथ साहब दी जिहड़ा बेअदबियां का मसला उन्हूं घटाउणा है, उन्हूं असी प्रोग्राम मैं शुरू करन तो पहला ही एप्रीशिएट करदा, कोई भी करे श्रोमणी कमेटी भी करे असी उन्हूं भी एप्रीशिएट करांगे। वैसे जे टैक्नीकली देखा जाए तो काम श्रोमणी कमेटी का, तो श्रोमणी कमेटी नूं ही करना चाहिए है, वो एक बॉडी है, तो सानू जो करना चाहिए है सानू श्रोमणी कमेटी पर प्रैशर पाना चाहिए भी ये काम हो जिथे जिहड़े गुरद्वारे तो श्रोमणी कमेटी के अंडर आ पहला ही उस गुरद्वारे दे विच श्रोमणी कमेटी अपने लैवल ते कैमरे लवावे सिक्योरिटी का इंतजाम करे, तो जिहड़े नहीं भी गुरद्वारे श्रोमणी कमेटी के अंडर पिंडां दे विच उत्थे श्रोमणी कमेटी दी टीम जिहड़ी टास्क फोर्स है कि जिहड़ी टास्क फोर्स रखी है श्रोमणी कमेटी ने डांग फेरन वास्ते रखी है भी जिहड़ा आ जाए डांग फेरन वास्ते तो उस वेले खड़े हो जाते हैं, उन्हां दा काम इहो ही है भी पिंडां पिंडां च जा के जदों गुरु ग्रंथ साहिब दा सरूप दिंदे ने तो इन्हां दी जिम्मेवारी भी ये है भी उत्थे मगर जा के इंस्पैक्शन भी करनी। काम है श्रोमणी कमेटी का, साडा काम केवल श्रोमणी कमेटी राही काम करवाउणा है क्योंकि वह रिसोर्स सेंटर है साडा, श्रोमणी कमेटी का रोल है इदा ही पंजाब दे विच पहला हुंदा जिहदा रोल हुंदा जिहदा काम हुंदा करन वाला वह करदा नहीं तो असीं उहदे बराबर काम खड़ा कर दिंदे हां। हुण सब तो पहला भी निहंग सिंघां दे दो जथे जाणगे, मेरा सवाल है क्योंकि असीं गल्लां बहुत बिना सोचे समझे कर दिंदे आ ते उहनां दे विचों निकलदा कुछ नहीं, कौम दे अंदर जिहड़ी निराशा है उहदा आउण दा वड्डा कारण इहो ही है भी साडियां फड़ां बहुत ने, फड़ां असीं बहुत मारदे आ ते मगरों निकलदा कुछ नहीं, ते कौम जिहड़ी इस तरीके ने जिवें असीं सरबत खालसा की गल करदे आ जिहड़ा चब्बे की धरती ते सरबत खालसा किड्डा वड्डा सरबत खालसा किड्डे जिहड़ी सिख कौम है लोग साडे जिहड़े ने किन्नी उत्थे जिहड़ा वा एक्साइटड सन एक्साइटमेंट नाल पहुंचे ते मगरों सानू तोते दे उत्ते वो दादूवाल दे रूप दे विच तोता सरकारी तोता वो एक अमरीक सिंह जनाला जिहड़ा कि जिहदा काम ही गुंडागर्दी है अमरीक सिंह जनाला देता कोई आंडा खाता तो वो घरों गुरु ग्रंथ साहब का सरूप चुक लिया, जे कोई मीट खाता तो वो घरों चुक लिया, ईवन बीबी किरणजोत जो बीबी किरणजोत कौर है श्रोमणी कमेटी के मास्टर तारा सिंह की पोतरी उन्होंने घरों भी सरूप चकन चले गए अमरीक सिंह हुणी। सो ये कौन ने लोग जिन्हों आप ही मर्यादा नहीं पता वह गुंडे साढ़े सामने खड़े कर दिए उस सरबत खालसा चो जिन्हों सारे सरबत खालसा के प्रोग्राम हाईजैक कर लिया मिस्टर सिमरनजीत सिंह मान उन्होंने। सो कौम का जोश वो कोई कमी नहीं है, मुश्किल आती है कि जिहड़ी जिहदा जिन्हां दा रोल नहीं वह बंदे खड़े कर दते जाते हैं जिहदे पिछे एजेंसियां बहुत एक्टिव हुंदियां ने, साडा जिहड़ा जोश है उहदा बार बार एक जबर जिन्हां दे रूप दे विच सानूं इन्ना थका दिता जाता टायर्ड कर दिता जाता, एक बार फिर समा ऐसा भी आ सकता है भी बार बार कहा जाएगा भी शेर आएगा शेर आया जिवें उह तुसीं कहानी पढ़ी है एक दौरा झूठ बोलिया शेर आया जदों असली आया फिर सारिआं ने हसना शुरू कर दिता भी एवें झूठ बोलता है, वह की हुंदा है कौम दी मच मार दिता जाए इन्ना मच मार दिता जाए। गुरु ग्रंथ की बार बार बेअदबी करन दे पिछे दो कारण है, एक तुहाडे जिहड़े मुद्दे ने सोशल पोलिटिकल मुद्दे ने उन्हां नूं डाइवर्ट करना सब तो वड्डा, दूसरा कारण यह भी तुहाडा मच मार दिता जाए भी तुसीं किन्ना क भड़कोगे हर तीजे दिन कोई ना कोई बेअदबी खड़ी कर देंदे ने किन्ना क भजोगे भी तुहाडा मच मार दिता जाए तुसीं तुहाडा अक्स एक वगाड़ दिता जाए भी वेखो इदां जिहड़ा वा अपने हाथों सिख कानून लेंदे ने इदा मार बंदे मार देंदे ने वो पिछे सारा एजेंसिया का काम हुंदा। हुण गल शुरू करिए दोबारा फिर उतों ही भी निहंग सिंह दो जथे भेजणगे, मैं निहंग सिंघां नूं पुछदा भी तुहानूं पंजाब दे विच पता पिंड किन्ने आ जे हालांकि तुसीं हरियाणा भी नाल रलाया है तुसीं क्या पंजाब अते हरियाणा पंजाब च पिंड किन्ने निहंग सिंह दसणगे भी पंजाब च पिंड किन्ने 12,448 पिंड है, दो तीन साल पहला मेरा एक
मित्र आ तरन तारण तो टीचर है वो नाल मेरी गल हुई सी ते उन्हें दस्या मैनू भी 12,448 पिंड क्योंकि सर्वे करते रहिंदे ने टीचर भी कित्थे स्कूल है कित्थे नहीं स्कूल 12,448 पिंड ते जिहदे विच 16,500 ते रजिस्टर्ड डेरे ने निहंग सिंह 16,500 ते रजिस्टर्ड डेरे ने फिर एक पिंड दे विच डेरिया नू छड्ड दिओ एक पिंड दे विच माड़े तो माड़ा भी पिंड होवे ते उत्थे दो तीन गुरद्वारे हुंदे ने ये तुहाडे दो जथे जाणगे कित्थे कित्थों शुरू करना तुहाडे दो जथिआं ने क्यों एवें बिना सोचे समझे इहो जिहीआं गल्लां करदे जे जिन्हां गल्लां दे विच दम कोई नहीं जिन्हां गल्लां जिहड़ियां पलैनिंग रहत आ बियॉन्ड ऑफ पलैनिंग पलैनिंग ही है नहीं कोई मैं बार बार कही जाना मैं मंशा ते शक नहीं करता किसी की भी पर मैं गल कर रहा वहां पर तुम मीडिया च बयान दे रहे जी वो जो साढ़े लोग ने उन्होंने शेयर करते हैं बार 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 चलाते हैं वड्डा फैसला बहुत वड्डी का काम हो गया पर सवाल यह है कि ये दो जथे 12,448 पिंड जिन्हां दे विच 16,500 रजिस्टर्ड डेरे प्लस एक गु पिंड दे विच दो तीन एवरेज कढ लो चलो तुम एवरेज का मतलब हुंदा हुंदा भी है नहीं पर है जे उहदे विच शहर भी आउणे आ पिंड भी आउणे तीन गुरद्वारे ला लो एक पिंड दे विच तीन गुरद्वारे ला लो तकरीबन 50,000 तो तां गुरद्वारे चले जाते हैं डेरे वक्रे हुण इह निहंग सिंघां दे दो जथे इह किन्ने समें दा इन्हां ने प्रोजैक्ट लीकिया किवें करनगे की करनगे किवें करनगे ते किन्ने समें च करनगे की है प्रोजैक्ट की है तुहाडे कोल प्रोजैक्ट तुसीं ऐलान कर दित्ता भी इदां करांगे गल करन तो पहला थोड़ा सोचा करो भी अहीं करना की है एवें जदों माइक हाथ च आ गया तो उची उची बोलना शुरू कर दिता हाइपर होकर बोलना शुरू कर दिता इदां मसले हल नहीं हुंदे जिहड़ा काम ऐलान तो तुहाडा होना चाहिए सी भी निहंग सिंघां दा जथा श्रोमणी कमेटी के सामने लाएगा जाके मोर्चा तो उन्हां दे कोलों ये काम इन्ने समय च करवाएगा तो श्रोमणी कमेटी जिन्ना समा मिथ लो दो महीने मिथ लो तीन महीने भी मिथ लो श्रोमणी कमेटी इन्ने समय चो कम कर सकती है रिसोर्सिस ने उन्होंने कोल तुहाडे कोल रिसोर्सिस की ने किवें करोगे कम क्यों वड्डे वड्डे बयान दिंदे जी क्यों बार बार एक बार तां लै जांदे जे चरम सीमा ते कौम नूं तो फिर दोबारा सुट जिहड़ा वा सुट दे जे मैं तुहाडी कल्यां दी गल नहीं कर रहा मैं गल कर रहा भी हालात यह बन जाते हैं साडी कौम च भी पहला उत्ते लै जा लै लिया जाता वा फिर सुट दिता जाता बार बार अगे चलाने आप चाहे किसी जथेबंदी के नाल संबंधित है चाहे किसी टकसाल के नाल संबंधित है जिथे गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी के सरूप प्रकाश ने उथे वह जथा पहुंचूगा हरेक पिंड दे विच पहुंच की जाऊगी उथे यह देखा जाएगा कि इस गुरु घर का जिहड़ा प्रबंध है उथों की गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी उतों का ग्रंथी सिंह चंगे ढंग के न सेवा निभा रहा उथे पहरेदार रखे हुए ने हाँ सब तो पहला भी जथा जाएगा दों का वो आप गल कर ली है भी इन्ने पिंड कल पंजाब की गल की अजय हरियाणे की गल गांह जाके करनी हरियाणे के पिंड भी आते सामने भी पंजाब के 50,000 के आसे पासे गुरद्वारे का एक एवरेज कढ ली मैनू नहीं पता पूरे पर मैं एवरेज कढ दी तुहानू भी तीन मान लो एक पिंड के तीन मान लो शहर के भी गुरद्वरे पाँ गुरद्वरे तुम शहर च मिल जाने पर आप घट तो घट मिनीम लैके चलीए 50,000 ला लो हरियाणे के अंदर 10,000 उत्थे ला लो दो जथे जाणगे तुहाडे की गल है उड़ने जथे ने भी उड़दे तुरे जाणगे उत्तों दी लंघदे जाणगे बस फिर तुहाडे रिसोर्सिस की ने फिर तुहाडा सब तो वड्डी गल जिहड़ी है वो है भी उन्हां दा जिहड़ा जायजा लैण दा तरीका की तय कीता तुसीं किवें जायजा लैणगे जदों किसे पिंड वड़नगे पहलां जाके पिंड दे मोहतवार सज्जणां नूं उन्हां नूं कन्फीडेंस च लैके उन्होंने बह के हारमोनी क्रिएट करके एक चंगे चंगा उथे जिहड़ा आ वातावरण क्रिएट करके उस तो बाद गल शुरू शुरू करनगे कि जांदिया डांगा लैके गुरद्वारे च वड़ जाएंगे हाँ जे जांदिया डांगा लैके गुरद्वारे च वड़ जाएंगे उस तो बाद जिहड़ा उस पिंड च माहौल पैदा होएगा उहदी जिम्मेवारी कौन लैंदा उहदी जिम्मेवारी कौन लैंदा
अग दे सड़े टटहणों डरने। इस गल का ध्यान रखिए भी जिहड़ियां बेअदबियां साडे अंदर होईयां ने उहदा कारण सरकार इहो ही चाहुंदी भी इह डर ही इन्ना जाण भी इहनां दे गुरद्वारे जिहड़े ने उह इन्ने लॉकड कर दित्ते जाण, इहनां दी गुरद्वारियां तक अप्रोच खत्म कर दित्ती जावे। तुहाडे आर एस एस दीआं शाखावां जिहड़ियां ने उह पंजाब दे विच दिनों दिन वध गईआं। आ पिछे जे खबर आई सी भी 8000 सिख आर एस एस दे प्रचारकां ने जिहड़े सिख संगत इन्हां दी एक संस्था है, आर एस एस दे प्रचारकां ने 8000 सिख क्रिश्चैनिटी चों कढ के सिखी च लिआंदा। मतलब बिले नूं भाता दुध ही राखी, इधरले बन्नेओ कढ़िया क्रिश्चैनिटी तों बिले आ गए, बिले बह गए दुध ही राखी। जिहड़े पिंडां दे विच पहलां ही जिहड़ी ओह आर एस एस दे प्रचारक बैठे ने तुहाडे, जिन्हें पिंडां दे विच पहलां ही क्रिश्चैनिटी दे डेरे ते डे बाय डे चर्चा खुल रही ने, तो तुसीं उन्हां गुरद्वारियां चों सरूप लैके आओगे तो उन्होंने बंद कराओगे तां कि उन्होंने मौका मिल जाए कम करन दा। गल करो, गल नूं करन तों पहलां 20 वारां सोचो भी जिहड़ा साडा बयान है इस बयान दा जो प्रभाव बाहर जाणा उह की होएगा। बस जो मूँह च आया बोली गए ते वड़े वड़े बयान ते तत्ते तत्ते बयान देने शुरू कर दते, ये फितरत नहीं है साड़ी। गल करन तो पहला सोचिया करिए भी ये गल हर बंदे तकर जानी है, थले तो लैके उत्ते तकर जानी है। जिहड़ी गल असीं कर रहे हैं उस गल वह गल किसी इंटलैक्ट दे लैवल ते हैगी है कि एवें फट एवें उच्ची उच्ची गल्लां ने वड्डियां वड्डियां गल्लां ने। जे गल तुसीं कीती है भी जिहड़ा दिवाली तो 15 दिनों के अंदर जिहड़े जथे जाणगे निहंगां दे, हुण तुसीं नाल ही गल कीती है भी अगे जा के जिहड़ी गल तुसीं करनी मैं सुना दिया पहलां फिर कमेंट करदा। उत्थे चंगी जिहड़ी चढ़दी कला दे नाल सतगुरां दी सेवा कीती जा रही है, इह जथा मैं साथ। सानूं इह भी दस दिओ भी उह सेवा हुंदी की है, कि उह सेवा केवल रमाला चढ़ा देना, कूलर ला देना ते चौरी है कि सेवा उत्थे गुरु ग्रंथ साहिब दे प्रकाश दे नाल गुरु ग्रंथ दे प्रचार दा प्रबंध भी है। बहुतात पिंडां च नहीं है, ईवन श्रोमणी कमेटी दे गुरद्वारियां दे अंदर भी श्रोमणी कमेटी वल्लों जिहड़ी आप छपदी मर्यादा लागू नहीं है। गुरु ग्रंथ दी सेवा भी जिहड़ी उह वी संकल्प नूं सिद्ध कर दिओ, तो मैं तुहानूं अग्गे जा के साबित करदा कि गुरु ग्रंथ दी सेवा दे विच वड्डी ढा। मैं स्पैशली जिहड़े सज्जन बोलन डए ने निहंग सिंह राजा राज सिंह उन्हां नूं जिहड़ा उन्हां ते सवाल नहीं कर रहा, पर मैं तकरीबन इन्हां दीआं जथेबंदियां ते सवाल कर रहा भी उह सेवा निहंग जथेबंदियां कर रहीआं ने। सारे नगरां नूं बेनती करना चाहुंदा, चाहे पंजाब दी धरती ते होण, चाहे उह नगर हरियाणे दी धरती ते होण, चाहे किसी होर भारत दे। हाँ, पंजाब दी धरती, हरियाणे दी धरती देख लो, कोने दे विच जिथे गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दा प्रकाश है उत्थे तक पहुंच कीती जावेगी। हुण कन्न खोल के जिथे भी गुरु ग्रंथ साहिब दा प्रकाश है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, यूपी, मतलब सारा इंडिया ही, दो जथे करनगे कवर, सारा इंडिया कवर कर लेना दो जथिया ने। बट सिली की मखौल कर रहे जे कौम नूं, किहड़े दो जथे तुहाडे, मैं बार बार पुछी जाणा, उड़ने ने उह उड के जाणगे, उत्तों लैणगे जायजा, जिवें कैप्टन हैलीकॉप्टर ते बह के ते हड़ां दा जायजा लै के गया सी, जां जिवें प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जायजा लिया सी, इदां लैणगे जायजा, जां ममता बैनर्जी वांगू चपलां पा के पाणी दे विच वड़ के जायजा लैणगे, लोकां च वड़ के, लोकां च जा के, लोकां दे हो के किवें लैणगे जायजा। बस एवें न्यूज़ बना लैंदे जे, वड्डी खबर बनाती, दैट्स इट, इस तों वध की है साडे कोल। अपील सुन लो, ध्यान नाल सुन लो, जिहड़े गुरद्वारा प्रबंध कमेटियां दे प्रधान बने होए ने, जिहड़े गुरद्वारियां दे विच ग्रंथी सेवावां निभा रहे ने, उह अपील नूं आप जी ध्यान दे नाल सरवण करो। फिर तुसीं कहोगे सानूं पता नहीं लग्गिया, सारा प्रेस, सारा मीडिया, सारा वर्ल्ड यह देख रहा है। आप दे चरणां दे विच दल पंथ वल्लों बेनती है कि इत्थों जो जथे तुरनगे 15 दिनां दे अंदर अंदर, सिंह साहब बाबा चढ़त सिंह जी एक जथे की अगवाही करनगे, दूसरा जथा जिहड़ा है जथेदार बाबा कुलविंदर सिंह जी
दिया फौजा वालों होर निहंग सिंह दलों वालों रल के जोड़ा वो तैयार किया जाएगा जिदे 11-11 जा 8-8 सिंह का जथा होगा वो हरेक पिंड जाएगा चाहे सानू रात को 12 बजे जाके उ अपनी ड्यूटी सेवा निभानी पवे रात को जाके देखा जाएगा कि इतने गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी जिहड़ा पहरादार पहरेदार है गुरुद्वारे दे विच जे किसी गुरुद्वारे दे विच कोई पहरादार ना मिलिया ना चंगी सेवा मिली मैं आप जी के चरणों के बेनती करता है असी सारे पिंड नूं एकत्र करके उस टाइम गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी दे उत्थों सरूप चक के जो अमृतसर साहब ओ हाँ ਇਹ ਹੋਰ ਮੂਰਖਤਾ ਭਰੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿੰਡ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੇਫ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਏਜੰਸੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੇਫ ਪਿੰਡ ਹੀ ਲੱਭਣਾ ਉੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਓਗੇ ਕਿਉਂ ਕਿਹੜੀ ਅਥਾਰਟੀ 'ਤੇ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਭਾਵ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਰੂਪ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰੀ ਦਾ ਕੈਮਰਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਕੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਹਾਰਮੋਨੀ ਬਣੀ ਰਹੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਨਾ ਜੰਗੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਕੌਮੀ ਹਾਲਾਤ ਨਾ ਵਿਗੜਨ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਕੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਉਣਾ ਇਹ ਕੈਸੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਮਤਲਬ ਨਾ ਕੋਈ ਅਪੀਲ ਦਲੀਲ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਉਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਹੋਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਇਹ ਹੋਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਕਲਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੋ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਸ਼ਨ ਧੁੰਦਲਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਲੈ ਲਏ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿੱਸਾ ਮਿਸ ਕਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਇਕੱਲਾ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਰਿਆਣਾ ਹੋਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਜਥੇ ਭੇਜਣੇ ਆ ਦੋ ਜਥੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੱਚੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲੈਣਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਆ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ 12,500 ਪਿੰਡ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ 1,000 ਵੀ ਪਿੰਡ ਐਸਾ ਨਿਕਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਆਉਣ ਕਿ 11,000 ਜਾਂ 11,500 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਓਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਓਗੇ ਗੱਲ ਉਹ ਕਰੋ ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਪ੍ਰਸਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਏਜੰਸੀਆਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਿਰਾਦਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੇਅਦਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮਾਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਦੂਜੇ ਬੰਨੇ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾ ਦਿਓ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੱਢਣਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਾ ਕੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕੈਮਰੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਸਰਵੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਦੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਦਿਓ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕੰਮ ਇਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਤੋਂ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਰਿਸੋਰਸ ਸੈਂਟਰ ਆ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਫੰਡ ਸੈਂਟਰ ਆ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਫੰਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਦਸਵੰਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਉਸਾਰੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਫੰਡ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਦਸਵੰਧ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਉੱਥੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਉਸਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੋਰ ਕਾਰਜ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲੀ ਚੱਲਣੇ ਆ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਕਾਲ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਉੱਧਰਲੇ ਬੰਨੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸੋ ਕਾਰਨ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਫੰਡ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਕੀ ਨੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਆਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਰੂਪ ਚੁੱਕਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕ੍ਰਿਸਚੈਨਿਟੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ RSS ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਾਹ ਖੋਲ੍ਹ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹ ਰਾਹ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਏ ਅਤੇ ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੜ ਜਾਣ ਭਾਵੇਂ ਆਹ ਭੋਲੇ ਪੰਚ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਆਨ ਨੇ ਪਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਚਰਚਾਂ 'ਤੇ ਚਰਚਾਂ ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰੂਪ ਖੋਲ ਚੁੱਕ ਲਿਓ ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਸ਼ੋਭਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਸੈਂਸੀਬਲੀ ਟਾਕ ਕਰੋ ਸੈਂਸੀਬਲੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜਿਹਦੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਸੈਂਸ ਨਿਕਲੇ ਸਰੂਪ ਚੱਕ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਰੌਲਾ ਪਏਗਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕੀ ਕੌਣ ਲਏਗਾ ਜੀ ਕਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਰੂਪ ਚੱਕਣ ਦੇਣਗੇ ਇੱਕ ਦਾ ਚੱਕ ਲਿਆਓਗੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੋ ਦਾ ਚੱਕ ਲਿਆਓਗੇ ਜਦੋਂ ਡਾਂਗ ਖੜਕੇਗੀ
कौम के अंदर खाना जंगी पैदा होगी होएगी जिड़े बार बार तुहाडियां बेसलैस गल्लां दी वीडियो चलाई जांदे ने वो दोबारा आण के वापस फिर चला देन भी आह पिंड दे विच नियंगा दा टकराव हो गया। खबर ना बनाओ, कौमी हालात खराब ना करो, किसी सल्यूशन की गल करो, प्रॉब्लम की गल ना करो, प्रॉब्लम क्रिएट ना करो, प्रॉब्लम ऑलरेडी बहुत ने साडे कोल, सल्यूशन की गल करो। सेवा उत्थे भेजी जाएगी, कल नूं तुसीं कहना असीं सेवा करदे सी, सानू उत्थे गुरु ग्रंथ साहिब महाराज के पहरेदार चाहिए ने, जे तुसीं पहरेदार नहीं रखते, जे कल नूं कोई हीम की हुंदी है असीं तुहाडे उत्ते तुहानूं पुछ की जाऊगी। हुण जिहड़ियां गुरुद्वारे दीआं प्रबंधक कमेटियां दे प्रधान ने सारी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ध्यान नाल सुणे, नाले उत्थों दा जिहड़ा ग्रंथी साहिब आ उह ध्यान नाल सुणे, जे किसे गुरु घर दे विच बेअदबी की हुई मिल गई जां कोई कताही मिल गई बेअदबी हो जाती है तां आ निहंग सिंह दल पंथ एकत्र हो के उहनूं परंपरा अनुसार चाहे गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का प्रधान होवे सारी प्रधान कमेटी नूं छणे ग्रंथी नूं बन के उहदे कोरड़े मारे जाणगे, उहनां नूं सज़ा दी जाऊगी। यह मैनूं दसो भी जिहड़ी कोरड़े वाली मर्यादा वा कोड़े मारन वाली जिहड़ी मर्यादा है जां परंपरा इह कित्थे आ, इह कित्थे लिखी है मर्यादा? इह कितें जिहड़ा खौती दशम ग्रंथ च वी नहीं है वैसे मर्यादा ते। हाँ, काम क्रीड़ा करदियां दी दौरान जिहड़ी चरित्रोपाख्यान दे विच ऐसी मर्यादा ते बार बार पाई जाएगी, इस सरबलो दे विच भी ऐसी मर्यादा है नहीं, ये मर्यादा कित्थे है? कोड़ियां लई कोड़े मार दिते जाणगे जिन्हां नूं जिहदा बार बार असीं कोड़ियां दा जिक्र करदे हां ना, पटियालवे दा जिहड़ा महाराजा पटियालिया सी उहने 500 दी देख कराई सी, दुबारा फिर जकारे लग गए सन, खालसा पंथ वापस आ गया। पढ़िए आपां अपने अपनियां तरीकां नूं पढ़िए, इतिहास नूं पढ़िए भी है की निकलिया कि विचों, ये कोड़े वाली मर्यादा नहीं। जे मर्यादा कोई है तो वह तनखाह की है, तनखाह का मतलब हों भी अगले गलती का रीलाइज भी करवा, गलती का रीलाइज भी करवा देना, तो अगले की जिहड़ी जिहड़ा सोशल स्टेटस है उत्ते भी चोट ना मारनी भी बंदा डिप्रैशन चले जाए, तो उन्होंने जे कोई सज़ा लाउणी सज़ा वह भी सेवा के रूप च ला देनी भी तू भांडे साफ कर। ये तनखाह वाल तनखाह का मतलब होंगे क्रैडिट करना, किसी को वधाउणा किसी को। सिक्खी के अंदर तो गलती सुधारन लग्या भी उन्होंने तनखाह लाई जाती है, पॉजिटिव शब्द है। कोड़े वाली मर्यादा कितों चक लिया तुम कि मतलब पुरानिया फिल्मां फुल्मां देखते दे जिदे कोड़े कोड़े मारे जाते हैं सामने खड़ा करके, ये शोले फिल्म की मर्यादा तो हो सकती है, सिखा की मर्यादा नहीं है। गलती जिहड़ा बंदा फील्ड च है, मैं अगे भी कहा जिहड़ा बंदा फील्ड च है ना उस तो गलती सुभाविक है, गलती हो सकती है। तुहाडे को बंदा फड़िया गया ही ना नवीन सिंह ना जिहड़ा नाम दा सिंह है एवें रगड़िया गया ना काली काली दे विच, ए कालियां जिहड़ियां ने काम खराब कर दियां ने। हुण काली काली जे तुसीं बंदा रगड़ दिता बाद च माफ़ी भी मंगी, हुण की गल है कोड़ियां वाला जिहड़ा सिधांत लागू क्यों नहीं होया तुहाडे ते? गल उ आ जाती है भी जो असी गल कर रहे हैं वो गल की कोई रिलेटिविटी को रिलेशन कित बनता? रिलेशन कोई नहीं, बस उच्ची उच्ची गल करी जाने तो पिछों जकारे छड़ी आने, बस यो काम साढ़े को रह गया। आप जी ने मंजूर है हाँ मंजूर है, ये जो मंजूर वाले ने जो इन्होंने पिंड गए ना तुम तो मंजूर वाले अगाड़ी आ जाने थोड़े, ये ध्यान च रखियो। है हुई अवाम कला नाम, अरबी की कहावत है अवाम कला नाम, अही संगत का रूप नहीं बने। मंजूर किवें एवें धक्के नहीं इदा ही मंजूर बादल करवा लीता ठीक जे मगरों जगारा बोले सोनाल सत श्री अकाल सुखबीर सिंह बादल जिंदाबाद जिंदाबाद। जे राजनीतिक लोग साढ़े धार्मिक नारियां जकारियां नाल खेडदे ने तो धार्मिक लोग भी इदा करते हैं, टीम वर्क है। बाबे संत अखौती महापुरश टीम वर्क हों का, इन्होंने संगत च बंदे पाए होंगे तो नाल इन्होंने जिते गल के उ पिछे हेक छड़नी जकारा चुक देंगे ने वाह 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 वाह, जे बंदे माड़े मोटे कि सुते होंगे ने खड़े हो जाते हैं उस वे हाँ क्या बात है बाबा जी ने बड़ी वधिया गल कर दी, चमटे वजे।
मतलब मंजूर है, कौन ने जिन्हों मंजूर है, की उन्हों की जिम्मेवारी है। सो कारण यह हैगा, बार बार मैं कही है ना, मनशा गुरु ग्रंथ का सत्कार अदब वधिया है, पर जिहड़ियां तुसीं गल्लां कर रहे जे बचकाना ने, इदां हुंदा नहीं, ये कोई प्रैक्टिकल गल्लां नहीं, जिहड़ा तुसीं कम कर ही नहीं सकते, तुहाडे दो जथे सारा इंडिया तय नहीं कर सकते, पंजाब भी नहीं तय कर सकते, नाले जिहड़ा कम तुसीं कह रहे जे ये प्रैशर पाउणा वा असीं श्रोमणी कमेटी ते, श्रोमणी कमेटी तों कराओ, श्रोमणी कमेटी कद लईए, जिथे साडियां भेटावां जांदियां ने, भेटा दिंदे आ जाके असीं, जिथे प्रसाद लैंदे आ तो उहदी वी भेटा है, जिहड़ा साडा रिसोर्सिस फंड सेंटर है उह कदे लईए, क्यों नहीं कराउंदे काम उत्थों। इहो हालात साडे एजुकेशन सिस्टम नाल होया, जिन्हां सरकारी स्कूलां नूं अज किहड़े समार्ट जिहड़े आ, गवर्नमेंट स्कूल समार्ट स्कूल बनता, एक जिहड़ा इक रुझान शुरू होया पिंडां दे विच, जिहड़े प्रिंसीपल जिम्मेवार जिहड़े टीचर ने, उह आप ही ये कर रहे ने। असीं जिहड़ा काम सरकारी स्कूलां दे सरकार ते प्रैशर पा के उत्थों दी एजुकेशन सिस्टम नूं सुधारना सी, उसों दे म्यार नूं चकना सी, उहदे सामने प्राइवेट स्कूल बिजनेस दे रूप च खुल गए, असीं बच्चे उत्थे पाते, जदों असीं बच्चे उत्थे पाते ते उह इक बिजनेस बन गया एजुकेशन। अज पंजाब दे विच, सारे इंडिया दे विच एजुकेशन एक बिजनेस है, जिहड़ा फीसां ते खड़ा वा, एक्टिविटीज़ ते खड़ा है जी, वह जिहड़े इन्हां ने कम करन दे बारे जिहड़े फैसले लए ने बेबुनियाद ने, ते बड़ियां हौलियां जिहियां गल्लां कीतियां ने, उन्हां गल्लां दे विच जिहड़ा वा कोई भी सानू सीरीयसनैस नहीं लग रही, ते गल्लां उह ने जिहड़ियां इंपॉसिबल ने, असंभव ने, सारा इंडिया कवर कर जाणा। बार बार मैं कही जाना भी ये विदाउट प्लैनिंग, जदों असीं एवें माइक दे उत्ते बोलना शुरू कर दिंदे आ ना, विदाउट प्लैनिंग उत्थों निकलदियां ने ऐसियां गल्लां। सो ये कम होना चाहिए है, गुरु ग्रंथ साहिब दीयां बेअदबियां रुकनिया चाहिए ने, बिल्कुल रुकनिया चाहिए ने। असी लंबे समय तो इस विषय पर कई प्रोग्राम कर चुके हैं, श्रोमणी कमेटी के 328 सरूपां के मसले के उत्ते कंसर्नड लोग जिहड़े सन, जिवें सरबजीत सिंह वेरका जिहड़े एडवोकेट ने, ईवन ईशर सिंह श्रोमणी कमेटी ने जिहड़ा तय किया सी उस टाइम इनकुआरी वास्ते, उन्होंने भी गल करन दी कोशिश की, तो अखीरले समय ते जिहड़ा सी प्रोग्राम दे विच शमूलियत नहीं की उन्होंने। सो असी भी कंसर्नड आ, पर इहदा राइट जिहड़ा वा कोई सही डिसीजन लैके सानू काम करने चाहिए ने, एवें बड़िया बड़िया गल्लां करन तों गुरेज करना चाहिए है, तो कोशिश ये करनी चाहिए है जो मैं महसूस करदा, तो जिहड़ी वाकई पॉसीबिलिटी है जिन्हां दे कोल, भी हर गुरद्वारे दे अंदर सिक्योरिटी, जिथे सिक्योरिटी का प्रबंध नहीं हो सकता उत्थे पहरेदार होए, वो पहरेदार का खर्चा गुरद्वारा झले, श्रोमणी कमेटी के गुरद्वारे की श्रोमणी कमेटी झले, ये काम श्रोमणी कमेटी के कोलों धक्के नाल, जोर नाल, विरोध नाल, प्यार नाल समझा के, फसला के, बहला के, जिद्दां भी हुंदा श्रोमणी कमेटी को करवाउणा चाहीदा, क्योंकि वह एक साड़ी संस्था है, वह इसे करके है, वह बादलों नूं फंड करन वास्ते नहीं है, भी बादलों दीआं चोणां आउंदीआं ने तां लंगर ऐह गुरद्वारे नूं पहुँचा दिओ, बादलों दीआं चोणां आउंदीआं ने तां ऐह इन्ने बंदे उत्थे जिहड़े प्रबंध कर जाओ, लै जाके ट्रालियां लैके पहुँच जाओ, वह साड़ी संस्था है, उहनूं असीं रीस्टोर करना है, वापस लैके आउणा है, वह संस्था बड़ी कुरबानियां तों बाद वह संस्था आउंदी चाहीए। सो इत्थे ही मैं अज का प्रोग्राम जिहड़ा वा कंक्लूड करदा वा, मिलदे हां तुहानूं कल नूं, ते वेखदे रहो सिंगना टीवी, बहुत धन्यवाद, वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू।